हेलो दोस्तों, वेलकम टू अनदर वीडियो। दोस्तों आज बात करते हैं मी 9 प्रो के बारे में, जो 5G फ़ोन होने वाला है और वायरलेस चार्जिंग के साथ आने वाला है। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं इसके डिस्प्ले के बारे में, जो आपको मिलता है वाटर ड्रॉप नॉट डिस्प्ले, और स्क्रीन साइज मिलती है दोस्तों आपको 6.8 इंच की सुपर एमोलेड डिस्प्ले। और स्क्रीन रेजोल्यूशन की बात करेंगे तो आपको मिलता है 1080x2340 पिक्सल्स का स्क्रीन रेजोल्यूशन, और मिलता है दोस्तों आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर। अब बात करते हैं दोस्तों कैमरा के बारे में, जो आपको कैमरा मिल जाता है ट्रिपल रेयर कैमरा सेटअप। प्राइमरी कैमरा होने वाला है दोस्तों 48 मेगापिक्सल का, सेकेंडरी कैमरा होने वाला है 12 मेगापिक्सल का टेलीफोटो लेंस के साथ। दोस्तों बात करते हैं थर्ड कैमरा के बारे में, जो आपको मिलता है 16 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस के साथ। फ्रंट कैमरा की बात करेंगे तो आपको मिल जाता है 20 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा। प्रोसेसर की बात करेंगे दोस्तों, प्रोसेसर मिलता है दोस्तों आपको स्नैपड्रैगन 855 प्लस का SoC प्रोसेसर। स्टोरेज की बात करेंगे तो आपको स्टोरेज मिलता है 12 GB रैम प्लस 256 GB रोम मिल जाती है दोस्तों आपको। बैटरी की बात करते हैं, बैटरी मिलती है दोस्तों आपको अच्छी खासी बड़ी बैटरी मिलती है दोस्तों, 5000 mAh की बैटरी विथ 30 वाट फास्ट चार्जिंग एंड वायरलेस चार्जिंग का सपोर्ट। अब बात करते हैं दोस्तों इसके वर्जन के बारे में, जो मिल जाता है आपको वर्जन एंड्रॉयड P 9.0 का वर्जन। अब लास्ट में बात करते हैं दोस्तों इसके प्राइस के बारे में, जो प्राइस होने वाला है दोस्तों इंडिया में 35,000 रुपीज़, यानी कि 35,000 रुपीज़ में मिल जाएगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए दोस्तों, और कमेंट में जाकर आपकी क्या तो बोलना है तो बोल दीजिए दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा तो अच्छे से कमेंट कीजिए दोस्तों, और चैनल अच्छा लगा तो हमारा ऐसे वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, और बेल आइकन को दबा दीजिए दोस्तों। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय दोस्तों।